अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसे कि आप लोग मुझे जान रहे होंगे, मेरा नाम बशाम अली और आज हम अपनी गाड़ी को सर्विस करने आए। जिस गाड़ी से व्लॉगिंग करते हैं उस गाड़ी को, यह रहा हमारा वो गाड़ी जिससे हम व्लॉगिंग करते हैं। तो चलिए इसको सर्विस करते हैं अभी फ़िलहाल। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, अभी हमने गाड़ी इधर खड़ा कर दिया है। तो आज हम इसको धोने के लिए इस्तेमाल करने वाले हैं ब्रेट का, जो कि बहुत एक अच्छा सा ब्रांड है। ये बहुत ही अच्छे से सफाई करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आप पहले देख सकते हो गाड़ी का हालत, ये देखो, ये देख सकते हो, ये देखे कितना गंदा है। इसको एकदम चकाचक बनाना है। आप देख सकते हो, ये इसका मीटर टूटा हुआ है। मुझसे थोड़ा सा एक्सीडेंट हो गया था, उसकी वजह से टूट गया था। अभी तक मैंने नहीं बदला, लेकिन अभी बदलने वाला हूँ। तो चलिए शुरू कर दे गाड़ी को सर्विस करना। जैसे कि भाईजान आप लोग देख सकते हो, अभी हम इस ब्रेड का इस्तेमाल करने वाले हैं। इसमें इसको डालेंगे। अब इसको मिक्स करते हैं। तो भाईजान अभी हमने गाड़ी का मिट्टी निकाले, अभी सर्फ को लगाएंगे, फिर इसके बाद वो चमकेंगे। तो चलिए मेरा मतलब है कि हमने इसको सर्फ लगा दिया अभी बिल्कुल। अभी हम उसको पानी लगाने वाले हैं, फिर वो एकदम मस्त हो जाएंगे चकाचक। तो चलो चलो। तो भाईजान फाइनली हमने गाड़ी को धो लिया है। अब हम खुद को थोड़ा सा धोते हैं, क्योंकि हम बहुत ख़राब हो चुके हैं। ये आप हमारा हालत देख सकते हो। तो थोड़ी देर कर हम गाड़ी को छोड़ते हैं ताकि उसे हवा लग जाए, फिर हम उसे पोंछेंगे। मैंने इस बात के लिए माजरत चाहता हूँ कि इधर मेरा कैमरा बंद हो गया था। भाईजान आप देख सकते हो, हमने अपना गाड़ी को पोंछ लिया है। ये रहा हमारे गाड़ी का फाइनल रिजल्ट। पहले आप इसको देख रहे थे और अब देखे, पहले भी आपने रिम देखे और अब भी देखे। ये देखे, ये देखे। ये रहा इसका फाइनल रिजल्ट। पहले देख सकते थे कितना ख़राब था। अब आप लोग दुआ करें कि इसके इंजन में पानी ना गया हो। अब इसको चालू करके देखते हैं। मुझे लगता है कि इसके इंजन में पानी गया है, इसलिए बंद होके जा रहा है। अब तो ये बहुत बड़ा मसाला करेगा। देखते हैं, फिर भी कोशिश करते हैं। नहीं यार, ये चालू नहीं हो रहा है, देखते हैं। आप लोग देख सकते हो चालू नहीं हो रहा है, लेकिन लोगों का कहना है कि आप उसकी जब भी गाड़ी को दो और वो चालू ना हो, फिर वो ठीक हो जाएगा।
हम भी वही काम करते हैं। नहीं जा रहा यार ये इसके अंदर, ऐसे डालते हैं। भाईजान बहुत कोशिश किया, चालू नहीं हो रहा है, अब भी पसीना भी आ रहा है, ये आप लोग देख सकते हो। सर्दियों में भी पसीना आ रहा है, इतना कोशिश किया। देखते हैं, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, फिर भी देखते हैं। भाईजान अब भी ये इसका तबीयत खराब है थोड़ा बहुत, पता नहीं ये क्या मसला है जो के पलक, ये इसका नाम क्या है जो ये ऊपर आ जाता है, इसको क्या बोलते हैं यार, चंक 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 ऊपर आ जाता है, पता नहीं क्यों बार बार। देखते हैं अभी। भाईजान फाइनली चालू हो चुका है, अब हमारा गाड़ी ओके है। तो भाईजान ये था हमारा आज का व्लॉग। अगर आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। लेकिन कमेंट में ये लाजम बताना कि आप लोग कहाँ से मेरे वीडियो को देख रहे हो और कैसा लग रहा है आप लोगों को। थैंक यू।